मैंने भेदभाव की बात नहीं की। मैंने ये कहा है कि कांगड़ा ऐतिहासिक राजनीतिक तौर पर मोस्ट इम्पोर्टेंट, मैं कांगड़ा की जब बात करता हूँ मर्ज एरिया कांगड़ा की चंबा की इकट्ठी बात करता हूँ। और मेरा कहना ये था कि जब मैं तकनीकी शिक्षा मंत्री था तब हमने IIM आया था तो सिरमौर में दिया था, हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज बिलासपुर में दिया था, इंजीनियरिंग कॉलेज ज्यूरी में दिया था, NIBT शिमला में दिया था, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग वो शिमला में दिया था, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ प्लास्टिक टेक्नोलॉजी बद्दी में दिया था, सोलन जिला में, ऊना में IIIT दिया था, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कांगड़ा में इंजीनियरिंग कॉलेज दिया था, आर्किटेक्चर कॉलेज दिया था। और हमने ये कहा था कि बड़ा कोई भी इंस्टीट्यूशन आएगा, मंडी में ऑलरेडी इंजीनियरिंग कॉलेज है, IIT है, तो हमने ये कहा था कि जैसे बड़ा कोई इंस्टीट्यूशन आएगा उसको चंबा को देने की बारी है। और चंबा ये अब जो इंस्टीट्यूशन आया है कल दिया है मंडी को, मैं मंडी का इतराज नहीं करता, मंडी को दे दिया बड़ी अच्छी बात है, एक और दीजिए, मगर चंबा का भी ध्यान रखें। एक सीनियर मोस्ट साहब के नेता शांता जी यहाँ से सांसद हैं, ये हमारा नहीं ध्यान रखना तो उनका कृपा करके ध्यान रखें, उनकी सीनियरिटी का ध्यान रखें, उनको देखते हुए कि उनकी सीनियरिटी को, और मैं तो उनको गुजारिश करूँगा, चिट्ठी भी लिखूँगा कि शांता जी आप कांगड़ा चंबा के हितों की रक्षा करें और कृपा करके माननीय मुख्यमंत्री जी को लिखें कि चंबा में भी कोई बड़ा स्तर